तो यार आज जैसे मैं बाज़ार से घर पे आया, मेरे को मेरे डॉगी ने भाई पहचानना छोड़ दिया। भाई इसको पता नहीं क्या हो गया। हे टाइगर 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 बेटा, क्या बात है भाई, पहचान रहा क्यों नहीं मुझे? तो ये देखो मेरा भाई पीछे दांत निकाल रहा है कि मेरे को पहचान रहा नहीं है। भाई ये उसके पास ही जा रहा है, सिर्फ मेरे पास क्यों नहीं आ रहा? भाई इधर आ जा, तेरे को मैं दिखाता हूँ। टाइगर टाइगर, ओ भाई पहचान रहा क्यों नहीं मुझे? ओ भाई छोड़ दे, पहचान लिया भाई, मुंह तो छोड़ दे भाई, मुंह क्यों पकड़ रहा है मेरा? अच्छा भाई पहचान लिया इसने आज मेरे को। अभी इसके साथ प्रैंक करते हैं। तो ये देखो, ये अपने पास एक छोटे बच्चे की चप्पल है, इसमें से आवाज़ आती है, तुम्हें पता होगा। तो इसको मैं अगर दबाऊंगा ना तो इसका रिएक्शन देखना बस तुम। तो इसको लगेगा कि भाई चूहा आ गया घर में, तो बस अब देखना भाई कैसे रिएक्ट करेगा ये। अरे ना इसको देखो, इसको देखो, इसको लग रहा है कुछ है।